बारिश में खांसी और ज़ुकाम होना बहुत आम बात है। ये हवा में बदलाव और कुछ ठंडा खाने या पीने से हो सकती है। आज मैं दुर्वा कौशल आपको एक ऐसा आसान सा घरेलू नुस्खा बताती हूँ जिससे कि आपकी खांसी कम करने में बहुत मदद होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। इस नुस्खे को बनाने के लिए हमें 3 इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है। पहला अदरक का रस, दूसरा नींबू का रस और तीसरा शहद। एक बोल में हम 1 चम्मच नींबू का रस निकाल लेंगे। एक चम्मच अदरक का रस निकाल लेंगे और 1 चम्मच शहद ले लेंगे। शहद में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि गले में इन्फेक्शन पैदा करने वाले वायरसेस और बैक्टीरियाज को किल करेगा और आपकी खांसी को आराम पहुंचाएगा। जिंजर जूस में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है जो आपके गले में जो दर्द हो रहा होगा उसे कम करने में मदद करेगा और कफ को साफ करने में भी बहुत सहायता करेगा। नींबू के रस में विटामिन सी होता है जो आपकी इम्यूनिटी बूस्टिंग में बहुत मदद करेगा और खांसी दोबारा होने से बचाएगा। इस मिश्रण को आप दिन में 2 बार सेवन करें और खांसी से राहत पाने में बहुत मदद मिलेगी। और ऐसी रेमेडीज़ के लिए फॉलो करें आयुष टीवी भारत।